हेलो, मेरा नाम आशा पाठक है। मैं बुराड़ी दिल्ली की रहने वाली हूँ। मैं पिछले 8-9 महीने से खांसी से बहुत परेशान थी। मैंने ऑनलाइन सर्च करा, मुझे डॉक्टर राजेश यादव जो अम्बाला मिलिट्री कैंट में आयुर्वेदिक प्रैक्टिस करते हैं, उनके बारे में जानकारी मिली। तो मैंने उनसे फ़ोन करा, मैंने अपनी परेशानी बताई कि सर मैं खांसी से बहुत परेशान हूँ। मैं 8-9 महीने से मैं अंग्रेज़ी दवा तो ले रही हूँ, लेकिन 7-8 दिन या 10 दिन ज़्यादा मुझे इससे फ़ायदा हो रहा है, उसके बाद फिर खांसी शुरू हो जा रही है। न रात को सो पाती थी ढंग से। तो उन्होंने मुझे दवा लिख के दी, बताई कि ये दवा आप खाओ। तो मुझे उससे बहुत फ़ायदा हुआ और बहुत आराम हुआ। धन्यवाद।